दोस्तों, क्या आप जानते हो मेल बर्ड को क्या कहते हैं? चलो मैं ही बता देता हूँ। एडल्ट मेल बर्ड को रोस्टर और कॉक कहते हैं। यंग मेल बर्ड को कॉकरेल कहते हैं और मेल बर्ड जो कि कैस्ट्रेटेड होते हैं उन्हें कैपॉन कहते हैं। फिर फीमेल बर्ड को क्या कहते हैं? चलो इसका भी मैं ही बता देता हूँ। एडल्ट फीमेल बर्ड को हैन कहते हैं और सेक्सुअली इमेच्योर फीमेल बर्ड को पुलेट कहते हैं। दोस्तों, क्या आप इससे पहले तक ये फैक्ट जानते थे? कमेंट में लिखना मत भूलिए और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए।